गाड़ियाँ बंद हो चुकी है, ज़बरदस्त बारिश है। इस टाइम कहीं पे भी जाना उचित नहीं है। जयपुर से बाहर निकलना बड़ा मुश्किल हो गया है। गाड़ियाँ आधी आधी डूब चुकी है। गाड़ियों में पानी देखो, अंदर गाड़ियों में पानी आ चुका है। गाड़ियों में रास्ता, बाहर निकलने का रास्ता बिल्कुल चौक। ओ यार, ओए ओए बचा बचा इसको, भाई को बचा।